रेस्टोरेंट्स में महंगे दामों मिलने वाला चिकन टेंडर्स आज हम घर पे तैयार करेंगे, जिसको बनाना बहुत ही आसान है। एक बार अगर चिकन टेंडर्स आपने घर पे तैयार कर लिए, इसको आप चिकन स्टिक्स भी कह लेते हैं, तो फिर आप रेस्टोरेंट में लेना ही भूल जाएंगे, क्योंकि ये इतने शानदार और मज़ेदार घर पे तैयार हो जाते हैं। तो फिर रेस्टोरेंट में लेके इतने महंगे खाने की क्या ही ज़रूरत है। तो चले फिर इसके लिए मैंने ना हाफ़ चिकन का फ़िले लिया है। अच्छा, ये हाफ़ चिकन फ़िले से ना ये काफ़ी ज़्यादा हमारे टेंडर्स बन जाएंगे। इसको सेंटर से मैंने कट कर लिया। अभी हम ना इसकी स्ट्रिप्स कट कर लेंगे इस तरह से ना, पतली पतली और लंबी लंबी, और बहुत ज़्यादा थिक भी नहीं है, थिन भी नहीं है ज़्यादा। बस आपने नॉर्मल सा साइज़ रखना है, जैसे ये मैं कट कर रही हूँ ना, बस इतना सा साइज़ आपने रखना है। और सबसे पहले हम इसकी कटिंग करेंगे, उसके बाद हम मैरिनेशन करेंगे, फिर हम इसकी कोटिंग करेंगे। और इसको बना के ना आप फ्रीज़ करके भी रख सकते हैं, जब आपने बच्चों को लंच बॉक्स में देना है, या फिर आपके घर में गेस्ट आ जाते हैं, चाय के साथ सर्व करना चाहते हैं, तो ये टेंडर्स आपके बहुत काम आएंगे। तो आपने रेसिपी को फुल वॉच करना है। इंशाल्लाह आप बहुत ही शानदार और मज़ेदार से चिकन टेंडर्स घर पे बनाना सीख जाएंगे और बाज़ार के लेना ही भूल जाएंगे। तो ये देखें, मैं आपको स्ट्रिप्स दिखाने लगी हूँ कि मैंने ना चिकन स्ट्रिप्स के ना इतने इतने पीसीस किए हैं। ये देखें कितने ज़बरदस्त से पीसीस हमारे तैयार हो चुके हैं। अभी निकाल लेते हैं एक सर्विंग डिश के अंदर, बाउल या फिर जिसके अंदर आपने मैरिनेशन करनी है उसके अंदर निकाल लीजिएगा। और उसके बाद इसके अंदर ना हम दूध शामिल करेंगे। तो ये सिर्फ मैंने छोटा सा 1 कप दूध का लिया है, वो डाल दिया है, ज़्यादा पतला नहीं करना। और साथ ही 1 अदद अंडा भी हम इसमें शामिल करेंगे। अंडे से ना ये बहुत सॉफ्ट, जूसी और फ्लेवरफुल से बनेंगे, जायकेदार। 1 अंडा डाल के ना, तो हमने थोड़े से सॉसेस भी इसके अंदर शामिल करने हैं, जैसे कि चिली गार्लिक सॉस है। ये चिली सॉस मैंने इसके अंदर शामिल किया है। साथ में सोया सॉस भी अगर हो तो वो भी आप डाल सकते हैं। मैं तो सोया सॉस ही डालना भूल गई बाद में याद आया, वो तो मैंने डाला ही नहीं। अच्छा, उसके बाद साथ में इसमें केचप ऐड करेंगे 2 से 3 टेबल स्पून, क्योंकि चिली सॉस और केचप के साथ इसका ना टेस्ट बड़ा ही अच्छा आता है। और सोया सॉस भी थोड़ा सा डाल दीजिएगा अगर हो तो, अगर ना हो स्किप भी कर दीजिएगा। 1 टीस्पून इसके अंदर गार्लिक का पाउडर डाल देंगे, यानी कि लहसुन का पाउडर। अगर पाउडर ना हो तो आप फ्रेश लहसुन ग्रेट करके ना वो भी शामिल कर सकते हैं। अच्छा, उसके बाद आपने नमक हस्बे ज़रूरत डाल देना है, 1.5 टीस्पून या 1 टीस्पून, जितनी क्वांटिटी चिकन की है उसी हिसाब से ले लीजिएगा। और उसके बाद काली मिर्च का पाउडर भी शामिल करेंगे 1 टीस्पून। ये थोड़े से बेसिक मसाले हैं जो मैंने इसके अंदर डाले हैं। अब सारी चीज़ों को ना हमने अच्छे से मिक्स कर देना है। अंडा, दूध और ये जो हमने सॉसेज ऐड किए हैं ना, इन सबको हम बहुत अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से। और फिर जो चिकन हमने काट के रखा था, ये इसके अंदर चंक्स बनाए हैं, वो जो स्ट्रिप्स बनाई हैं वो भी इसके अंदर ही हम शामिल करके ना अच्छे से मिक्स कर देंगे। जब तक मैं मिक्सिंग कर रही हूँ, आप लोग जल्दी से वीडियो को लाइक कर दिया करें और कमेंट में ज़रूर बताया करें कि रेसिपी कैसी लगी है। और अगर रेसिपी अच्छी लगी हो तो अप्रिशिएट किया करें, कमेंट में ज़रूर बताया करें। और इसके अलावा यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर लिया करें। और अगर आप फेसबुक या टिकटॉक से वॉच कर रहे हैं तो काइंडली फॉलो कर लिया करें, ताकि ऐसी शानदार मज़ेदार रेसिपीज़ आप लोगों को मिलती रहें और आप लोग ट्राई कर सकें। अच्छा, चिकन टेंडर्स की ना एक सॉस भी बनाई जाती है, हम वो भी बनाएंगे। चिकन टेंडर्स की सॉस बनाने के लिए ना आपने सबसे पहले 2 से 3 टेबलस्पून मायोनीज़ के ले लेने हैं। कोई इसी किस्म की भी आप मायोनीज़ यूज़ कर सकते हैं। और इसके अलावा 2 टेबलस्पून हम इसके अंदर मिल्क पैक क्रीम, कोई सी भी आप ले लें, टेट्रा पैक ले लें या चाहे जो भी आपके पास मौजूद है आप वो ले सकते हैं। 2 चम्मच वो डाल दीजिएगा। 3 चम्मच मायोनीज़, 2 चम्मच क्रीम। और ये मस्टर्ड पेस्ट है, ये अगर हो तो डाल दें, नहीं तो फिर खाली केचप से भी आप काम चला सकते हैं। वैसे मस्टर्ड पेस्ट हर जगह मिल जाता है, घर में रखा करें, मुख्तलिफ़ रेसिपीज़ में यूज़ होता है। अगर आप रेसिपीज़ लवर हैं, अगर आपको नई नई चीज़ें ट्राई करने का शौक़ है तो फिर इसको घर पे रख लें। अच्छा, इन सारी चीज़ों को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। उसके बाद 1 चुटकी मैंने इसके अंदर काली मिर्च का पाउडर, 1 चुटकी मैंने इसके अंदर नमक का शामिल किया। साथ में 1 टेबलस्पून ही हम इसके अंदर जो है टमाटो केचप का ऐड करेंगे। फिर सारी चीज़ों को ना हमने अच्छे से मिक्स कर देना। थोड़ा सा मस्टर्ड पेस्ट मैंने थोड़ा सा मज़ीद डाला है कलर के लिए। अच्छा, ये बड़ी मज़े की सॉस बनती है। चिकन टेंडर्स के साथ ना ये वाली सॉस भी सर्व की जाती है और सभी बहुत शौक़ से खाते हैं। इसका टेस्ट भी बहुत मज़े का होता है। तो यकीनन आपको भी ये पसंद आई अगर आपने ये सॉस तैयार की। ये देखें, बस इतनी थिक ही हमें चाहिए, इसमें ज़्यादा स्पाइसेस नहीं हम ऐड करेंगे। तो चले फिर अपनी रेसिपी की तरफ चलते हैं। यहाँ पे मैंने 2 अंडों को ना थोड़ा सा दूध डाल के अच्छे से बीट कर लिया था। ज़्यादा अंडे नहीं आपके यूज़ होंगे, सिर्फ 2 ही अंडे हमें चाहिए। और साथ में ना ये मैंने मोटे वाले जो वाइट कलर के ब्रेड क्रम्स होते हैं ना, ये वाले ले लिए थे। और ब्रेड क्रम्स को ना मैंने पूरी प्लेट के अंदर अच्छे से फैला दिया था। अभी हम ना कोटिंग करने लगे हैं, और हम कोटिंग जो है ना वो डबल कोटिंग करेंगे। 1 कोटिंग हमने मैदे की करनी है, 1 कोटिंग हमने अंडे की करनी है। उसके बाद हम क्रम्स लगाएंगे।
तो यहाँ पे मैदे को मैंने छान के रखा हुआ था, तो अभी मैदा लगा लेते हैं चिकन स्टिक्स के साथ। ये चिकन स्ट्रिप्स जो हमने बनाई हैं, तो मैदा जो है ना ये अच्छी तरह से चिकन स्ट्रिप्स के साथ कोट हो गया। ये देखिए इस तरह से अच्छे से कोटिंग कर देंगे, या फिर आप खाली ब्रेड क्रम्ब की और अंडे की कोटिंग करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं, लेकिन इससे ना एक्स्ट्रा क्रिस्पी बन जाता है, तो इसलिए मैं इस तरह से डबल कोटिंग करती हूँ। लेकिन आपकी मर्ज़ी है, जैसे भी आप करना चाहें आप कर सकते हैं। मैदे के बाद हमने इसको अंडा लगाना है, ये देखिए इस तरह से, और उसके बाद हम ब्रेड क्रम्ब लगाएंगे। अंडा लगा के यहाँ पे मैं ब्रेड क्रम्ब की कोटिंग कर रही हूँ। ये देखिए कितनी ज़बरदस्त इसकी कोटिंग हुई है। डबल कोटिंग होगी ना, एक मैदे की और एक ब्रेड क्रम्ब की होगी है। अब हम कोई सा बर्तन ले लेंगे, सर्विंग डिश ले लीजिएगा, उसके अंदर तमाम कोटिंग डाल के रख देंगे, और इसको आप फ्रीज़ भी कर सकते हैं इस पॉइंट पे। लेकिन हमने फ्रीज़ नहीं करना था, हमने इसको फ्राई करना था। तो चले मैं आपको फ्राई करके भी दिखाती हूँ। यहाँ पे चेक कर लेते हैं ऑयल गर्म है या नहीं। थोड़ा सा मैंने लगा के देखा था, ऑयल गर्म था, तो फिर मैंने तमाम स्ट्रिप्स को इसके अंदर डाल दिया है। और ऑयल जो है ना यहाँ पे गर्म ही आपने यूज़ करना। अगर ठंडे ऑयल में आप डालेंगे ना तो आपकी जो कोटिंग है ना चिकन की वो उतर जाएगी और आपकी रेसिपी ख़राब हो जाएगी। जब आपको लगे ना कि ऑयल गर्म हो चुका है तभी आपने डालना है, और 5 मिनट तो आपने बिल्कुल नहीं हिलाना, क्योंकि अगर आपने हिला दिया तो कोटिंग उतर जाएगी। तो 5 मिनट के बाद आपने इसकी साइड चेंज करनी है। अभी मैं ना इसकी साइड चेंज कर रही हूँ। ये देखिए कोटिंग बिल्कुल नहीं उतरी। बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही मज़ेदार हमारी चिकन टेंडर्स जो है ना ये बन के तैयार हुए थे। मेरे घर में ये सबके ही फेवरेट है। जब भी कभी हम टेक अवे या इस तरह फास्ट फूड के रेस्टोरेंट में जाए ना, तो वहाँ पे मैं तो ये लाजमी खाती हूँ। इसको चिकन स्टिक्स भी कह सकते हैं, या चीज़ी स्टिक्स भी होती हैं। इसमें अगर चीज़ डाल दे तो वो चीज़ी स्टिक्स बन जाती हैं। लेकिन मुझे ये वाली जो चिकन स्टिक्स है ना, सही टेंडर वाली, ये बहुत पसंद है। ये टेंडर इसलिए होते हैं कि जब हमने चिकन की कोटिंग की थी ना, फिर हमने इसको कवर करके ना 1 घंटा लाजमी रखना है, फिर ये चिकन जो है ना वो सही सॉफ्ट और जूसी बनता है। और अभी ये देखिए कितना खूबसूरत सा इसका गोल्डन सा कलर आ गया। जिसको कलर आता जा रहा था ना वो मैं निकालती जा रही थी यहाँ पे। तो यहाँ पे हमारे तमाम चिकन टेंडर्स जो है ना 2 वेजिज़ में मैंने फ्राई किए थे, तैयार हो चुके हैं। सॉस मैंने पहले ही डिप के अंदर डाल के रख दी थी, और ये देखें माशाल्लाह कितने ज़बरदस्त हमारे चिकन टेंडर्स जो है ना वो बन के तैयार हुए हैं। अभी मैं आपको आवाज़ सुनवा रही थी यहाँ पे कि ये कितने क्रिस्पी बने हैं और बहुत ही मज़े के बने थे। यकीन करें आप एक बार बनाएंगे ना आपको मज़ा आ जाएगा। लेकिन आपने चिकन को ध्यान से फ्राई करना, ख़राब ना हो, टूटे ना, और कोटिंग भी अच्छे से करना है। ये देखें अंदर से कितने अच्छे से टेंडर हो गए। ये बिल्कुल कच्चे नहीं रहते। हमने बारीक बारीक सा तो चिकन जो है ना वो काटा था, तो फिर ये मोटे कच्चे रह ही नहीं सकते। तो ये देखें अंदर से कितने सॉफ्ट और जूसी हैं। और इसको आपने सर्व करना है इसकी ये स्पेशल सॉस के साथ। सॉस के साथ ही ये मज़ा कराएंगे। तो आप जल्दी से वीडियो पे कमेंट करके बताएं कि आपको ये रेसिपी चिकन टेंडर्स की कैसी लगी है, और अगर अच्छी लगी है तो अप्रिशिएट किया करें, कमेंट्स ज़रूर किया करें, और यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर लिया करें। फेसबुक से देख रहे हो तो फॉलो कर लिया करें। अपना बहुत बहुत सा ख्याल रखा करें, और मुझे अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखा करें। और मैं आप लोगों के लिए इंशाल्लाह ऐसी ही अच्छी अच्छी मज़े मज़े की रेसिपीज़ लाती रहूँगी। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, और अपने चैनल का भी। अल्लाह हाफिज़।